सेफ होंगे, सेफ ही रहेंगे। #पॉजिटिविटी एंड वेलकम बैक टू माय न्यू आर्ट वीडियो। तो टाइटल देख के तो आप लोग समझ गए होंगे कि आज हम बनाने वाले हैं रियलिस्टिक आईज। तो आज हम बनाने वाले हैं रियलिस्टिक आउल्स। आज हम बनाने वाले हैं एक रियलिस्टिक, यार क्यों नहीं बोला जा रहा मेरे से उल्लू। आज हम बनाने वाले हैं रियलिस्टिक आउल्स आई। तो ठीक है, थोड़ी फालतू कंट्रोवर्सी करके फाइनली मेरे से बोला गया आउल्स। हाँ आउल्स आई, ठीक तो बोल रहा हूँ। तो ये हम पेंसिल से ड्रॉ करने वाले हैं। तो बाय द वे आज तो काफ़ी सामान है मेरे पास ड्राइंग के लिए, नया नया मंगवाया था, हमने पिछली वीडियो में देख लिया होगा। एक सेकेंड फैमिली। तो फैमिली बाय द वे जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था कि मैंने ये मंगवाई है और ये है ना। तो स्केच हम आज इन्हीं पेंसिल्स का यूज़ करके बनाने वाले हैं, शायद नहीं। पहले तो मैं आउल्स आई इस पे ही बनाऊंगा और अगर इसमें अच्छे से बन गए ना तो फिर हम उसको इस पे एकदम कॉपी पेस्ट कर देंगे, क्योंकि मैं ये अपने इसका ना पहला पेज बिल्कुल ख़राब नहीं करना चाहता। तो बाय द वे ये सब छोड़ो, तो करते हैं हमारी आर्ट वाली वीडियो स्टार्ट। तो लेट्स गो। बाय द वे स्टार्टअप तो रेडी हो गया। तो आज हमारी ट्यूटोरियल वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फाइनली ट्यूटोरियल वीडियो आ चुकी है। ये मत सोचना स्लो में होने वाले होने टाइमलेस बन रही है, पर मैं आपको साथ साथ में ना बताता रहूँगा। तो जूम कर लीजिए थोड़ा सा। इतनी ड्राइंग होने वाली है। कितने सेंटीमीटर हो गए हैं? हाँ 1 हैंड स्पेंड जितनी मेरे। तो आप लोग देख लेना, अपने अपने हिसाब से कर लेना ड्रॉ। तो ठीक, पहले पेंसिल की निब को अच्छे से शॉर्प कर लेते हैं। ये वाली पेंसिल ना मैं आई की डिटेलिंग के लिए यूज़ करूँगा। अभी आउटलाइन बना लेते हैं। पेंसिल पहले शार्प कर लें। तो अब आप गाना एंजॉय करो और मुझे मेरा काम करने दो, ठीक है? बाय बाय। आँख की डिटेलिंग तो कंप्लीट हो गई है। मैं आपको थोड़ा जूम बैक करके दिखा देता हूँ। फैमिली की डिटेलिंग करने के लिए मैंने यूज़ की है सिंपल नटराज की पेंसिल और फेबल कास्टल की। फैमिली अभी इतना तो कंप्लीट हो चुका है। आँख की डिटेलिंग अभी बाकी बचा है, तो वो कर लेते हैं जल्दी से। और फिर अभी हम इसको एक और बार अच्छे से कर देंगे वापस। तो करते हैं स्टार्ट फिर हमारा बाकी वाला।
ड्राइंग जो फाइनली कंप्लीट हो चुकी है। आपको एक और लुक दे देते हैं। सो ये रही हमारी, अरे यार, ये रही हमारी एनिमल आए। तो फैमिली, आई हो और मेरे को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं आपको हम जल्दी ही अपने आने वाली वीडियोस में, आर्ट वाले और व्लॉग वाले। तो बाय बाय, थैंक्स फॉर वाचिंग। बंद हो।